हेलो, वेरी गुड मॉर्निंग टू माय डियर स्टूडेंट्स. हाउ आर यू? आई वेलकम यू ऑल अगेन इन दिस सोशल साइंस लेक्चर. सो टुडे स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर यूनिट नंबर 2, मीन्स दिस सेक्शन 2, मेकिंग ऑफ मॉडर्न नेशन. एज यू नो दैट देर आर 3 सेक्शंस इन दिस सोशल साइंस. First unit in which the history is elaborated very detail, okay, and in the second unit, the making of modern nations, means the discussion of the politics, formation of the constitution, working of various government, local self-government, and many extra other things like democracy, media. These are the parameters which we'll discuss in this section 2. And the section 3 is about geography. Okay? So let us start this lecture with this unit number 2. And today we are going to start your unit number 8, framing of constitution and its features. Unit number 2, making of modern nation. So far we have studied the rise of British Empire, India's political, social and religious movements, political movements of the world in the 20th century, 2 world wars and a nationalistic spirit prevailing in countries of Asia and Africa, and about freedom movements of India. So in the unit number 1, on in the section 1, these are the topics that is under discussion. We have only completed unit number 1 in that section, right? So as per your syllabus, unit number 2 के अंदर chapter 8 आपका चलने वाला है, ठीक है? Second paragraph. In this unit, we are going to study about how modern India came into being. कैसे आधुनिक भारत बना? आधुनिक भारत का मतलब है कि कैसे राजव्यवस्था से लेके हम शासन व्यवस्था की ओर आए, और पहले राजाशाही यानी के मोनार्की थी, तो उसमें से हम डेमोक्रेसी की ओर आगे बढ़े. इंडिया अचीव्ड फ्रीडम एंड द नीड फॉर द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन फॉर गवर्निंग इंडिया सून अरोज. मीन्स देर इज अ नीड ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन अंडर विच द डिटेल गाइडलाइन इज देर हाउ टू रन स्टेट, how to run administration, what are the sections, what are the rules and regulations are there. So this is a need of the new India after the independence, because to run a very vast country we need certain guidelines. The largest extensive and written documentation which kept in mind the diversification of people's aspiration and expectation was made, which is known as The Constitution of India, भारत का संविधान. इतने बड़े कंट्री के अंदर कि जहाँ पे लोगों की रीत बात अलग अलग तरीके के लोग रहते हैं, उनकी मांगों को उनकी अपेक्षाओं को संतोषना, उसको एक डॉक्यूमेंटेशन यानी कि एक लिखित दस्तावेज का स्वरूप दिया गया, जो कि बहुत ही बड़ा एक्सटेंसिव यानी कि बहुत ही व्यापक था, और उसे जाना गया भारत के संविधान के रूप में. इट केम इन टू एग्जिस्टेंस on 26th January 1950, and from that day India became the republic democratic country. Okay, so 26th of January is celebrated as Republic Day, and 15th August is celebrated as Independence Day. Okay, so on the 26th of January 1950 our constitution come into existence. इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी दास्तान छुपी हुई है, जो हम यूनिट नंबर 1 यानी कि सेक्शन 1 में देखेंगे. नेक्स्ट, इंडिया अ लैंड ऑफ सेवरल लैंग्वेजेस एंड कल्चर्स कुड बेस्ट बी गवर्न्ड ऑन प्रिंसिपल्स लाइक डेमोक्रेसी, सोशलिज्म, सेक्युलरिज्म एंड एंश्योरिंग इंटीग्रेशन. अलग अलग भाषा और संस्कृति वाला जो हमारा देश है, उसको चलाने के लिए ऐसे सिद्धांत चाहिए, कैसे? लोकशाही,
समाजवाद, सेक्युलरिज्म और उसकी एकता को बरकरार रखने के लिए। द डिग्निटी, द लाइव्स ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, सिक्योरिटी ऑफ पर्सनल फ्रीडम, नेशनल स्टेबिलिटी एंड स्टेट डिक्टेटरशिप, फंडामेंटल राइट्स वेर एस्टेब्लिश्ड सो दैट एवरी सिटीजन कैन हैव हिज हर राइट्स। Directive principles were added in the policies of social, economic, political, constitutional remedies so that there can be equality in the administration of state. Directive principles यानी कि मार्गदर्शक सिद्धांत। मार्गदर्शक सिद्धांत ऐसे है कि जिसमें एक डिटेल गाइडलाइन दी गई है कि जिसके दायरे में रह के कोई भी स्टेट को अपना काम करना है। तो ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स क्या काम करते हैं? तो राज्य और केंद्र सरकार, हमारे पास दो तरीके की गवर्नमेंट होती है, एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, दूसरी होती है स्टेट गवर्नमेंट। दोनों के वर्क के अंदर एक सूत्र था, इंटीग्रेशन लाने के लिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स लाए गए। देन आफ्टर, गवर्नमेंट हैज थ्री ऑर्गन्स, दैट इज लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी। फॉर द परफेक्ट सिंक्रोनाइजेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन प्रोविजंस वर मेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। So, as you already studied in the standard 8, that there is a three organs of government. We will also discuss that three sections in very detail in this standard. Next, how to administer a democratic country so that the provisions from local bodies to the Panchayati Raj further democratic process and give fruits of democracy for which constitutional remedies were incorporated. यानी कि ये आपको पूरी की पूरी ब्रीफ इंफॉर्मेशन दी गई है हमारे जितने भी चैप्टर्स आने वाले हैं उसके बारे में, ठीक है। फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ, प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, अ फ्री इम्पार्शियल यूनिफाइड जुडिशियरी इज द पिलर ऑफ डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन। एक निष्पक्ष न्याय व्यवस्था हमारे स्वातंत्र्य को, हमारे अधिकार को बरकरार रखने के लिए बहुत ही जरूरी है। The barometer of democracy is conducting election which is fair, transparent and just. And यहाँ पे थोड़ी कुछ mistake लग रही है मुझे, justice होना चाहिए। Every citizen is free and equal to take part in planning and administration of democratic atmosphere. People can propose their opinions. Next, politically aware citizens keep a keen eye on the process of general elections. Election commission, political parties and functioning of organization cultivating public opinion. Means here the matter is about the Indian media or the media opinion which is a opinion maker. Media ki baat ki gayi yahan pe, iske regarding hamara chapter bhi aata hai. And during elections they elect honest, sincere, conscientious, faithful and welfare oriented candidates. In this way, in a democratic nation, people democratically contribute in building modern India. आधुनिक भारत के विकास के लिए ये सारे जो pillars हैं, इनकी बातचीत इस प्रकरण के अंदर की गई है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं हमारा chapter number 8, framing of constitution and its features. First, constitution means. What is the constitution? बंधारण का अर्थ, भारत के संविधान का अर्थ क्या होता है, या तो संविधान का अर्थ क्या होता है? एनी सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ रूल्स डिजाइन टू गवर्न अ कंट्रीज रेजिमे इज नोन एज कॉन्स्टिट्यूशन। सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ रूल्स यानी कि ऐसे नियमों का संग्रह, और वो भी सिस्टमेटिक यानी कि एक कोई पद्धति अनुसार किया गया हो, किसके लिए? डिजाइन टू, किसके लिए? टू गवर्न अ कंट्रीज रेजिमे यानी कि कोई एक देश की सीमा को चलाने के लिए किया गया नियमों का संग्रह पद्धति के अनुसार, उसे क्या कहा जाता है? संविधान। द सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ रूल्स टू govern a country's regime is known as constitution. Please tick mark this definition. It is a very important definition. Okay? आप वीडियो को पॉज करके भी टिक मार्क कर सकते हैं, ठीक है? चलिए। Importance of constitution.
Constitution is the basic and most important document. The laws of the country are based on the Constitution. Constitution जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण दस्तावेज है. उसके आधार पे ही अलग अलग नियम जो है उनको बनाया जाता है, लॉज. ठीक है. द कंट्रीज कंस्टिट्यूशन एंड द कंस्टिट्यूशनल लॉज शुड बी सब्जेक्टेड टू रेलेवेंट प्रोविजंस. द कंस्टिट्यूशन इज सुपीरियर टू ऑल द लॉज ऑफ द कंट्री. सभी नियमों के ऊपर संविधान होता है. संविधान के ऊपर कोई नियम नहीं होता. कंस्टिट्यूशन इन्वॉल्व्स पीरियोडिकली चेंजिंग रिक्वायरमेंट्स ऑफ पीपल एस्पिरेशन एक्सपेक्टेशन इंटरेस्ट एज वेल एज द इमोशंस विच आर हाई. दैट्स द रीजन कंस्टिट्यूशन इज नोन एज लाइव एंड अ बेसिक डॉक्यूमेंट. कंस्टिट्यूशन एक ऐसा दस्तावेज है कि जो लोगों की मांग को, लोगों की अपेक्षाओं को और उसके हित को ध्यान में रखते हुए उसके अंदर हम बदलाव कर सकते हैं. इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन को एक लाइव और बेसिक यानी एक जीवंत दस्तावेज माना जाता है कि जिसके अंदर हम परिवर्तन कर सकते हैं. प्रोसेस ऑफ फ्रेमिंग द कॉन्स्टिट्यूशन. बिफोर इंडिपेंडेंस द ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑन 25th of March 1946 हैंडेड द ड्यूटी टू द कैबिनेट कमीशन ऑफ 3 members टू फाइंड अ सॉल्यूशन टू द क्वेश्चन ऑफ इंडियाज इंडिपेंडेंस. यानी कि भारत की स्वतंत्रता के बाद किस तरीके से भारत की राज व्यवस्था अर्थव्यवस्था चलेगी उसको डिसाइड करने के लिए कैबिनेट मिशन के 3 member को 25th of March 1946 में भेजा गया. इसके उपाय के लिए ऑन द बेसिस ऑफ रिकमेंडेशन ऑफ द कैबिनेट मिशन द कंस्टिट्यूएंट असेंबली वॉज कंस्टिट्यूटेड एंड द स्ट्रक्चर ऑफ द कंस्टिट्यूशन वॉज डिसाइडेड. कैबिनेट मिशन के सुझाव से कंस्टिट्यूशन असेंबली फॉर्म की गई, यानी कि बंधारण सभा, संविधान सभा का निर्माण किया गया और संविधान का स्ट्रक्चर तय किया गया. ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं. कंस्टिट्यूएंट असेंबली कंप्राइज्ड 385 members इन विच वेरियस मेंबर्स फ्रॉम डिफरेंट रिलीजन कास्ट जेंडर एंड पीपल फ्रॉम वेरियस जियोग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स एंड एक्सपर्ट फ्रॉम वेरियस सेक्टर्स वेर इंक्लूडेड. बंधारण सभा के अंदर यानी कि संविधान सभा के अंदर अलग अलग तरीके के लोग, स्त्री पुरुष, इंटेलेक्चुअल पीपल्स, पॉलिटिकल पीपल्स, साइंटिस्ट, एक्सपर्ट, कॉलमिस्ट, अलग अलग विस्तार से आए हुए लोग, कोई उत्तर से, कोई दक्षिण से, कोई गुजरात से तो कोई पश्चिम बंगाल से, कोई कश्मीर से, कोई कन्याकुमारी से, तो अलग अलग जगह से अलग अलग धर्म के, अलग अलग कास्ट के, जेंडर के पीपल यानी कि लोगों को उसमें शामिल किया गया ताकि भारत के हर एक विस्तार का, भारत के हर एक लोगों का समावेश उसके अंदर हुआ है इसको मद्देनजर रखा जाए. जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, H.P. मोदी, H.V. कामनाथ, फ्रैंक एंथनी, कन्हैयालाल मुंशी, कृष्णस्वामी अय्यर, बलदेव सिंह एंड वुमेन रिप्रेजेंटेटिव्स, सरोजिनी नायडू, विजयालक्ष्मी पंडित एक्सेट्रा वेर इन द कंस्टिट्यूएंट असेंबली. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड टिक मार्क दिस नंबर दैट कंस्टिट्यूट असेंबली कंप्राइज्ड ऑफ 385 members. देन आफ्टर इतनी लाइनें आपको टिक मार्क करनी है. खास करके वुमेन मेंबर्स कौन थे वो आपको याद रखना है. ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं. अ ड्राफ्टिंग कमिटी वॉज अपॉइंटेड टू ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर. मतलब ड्राफ्टिंग, संविधान का स्ट्रक्चर कैसा होगा, कैसे वो दस्तावेज को लिखा जाएगा, उसे कहा जाता है ड्राफ्टिंग कमेटी. तो ड्राफ्टिंग कमेटी में किसको चेयरमैनशिप उसकी दी गई, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को. तो ये खास टिक मार्क करिएगा. वो वॉज दी ड्राफ्टिंग कमेटी चेयरमैन, द डॉक्टर भीमराव, सॉरी भीमराव, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वॉज दी ड्राफ्टिंग कमेटी चेयरमैन. द कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली मेट फॉर 166 sessions स्प्रेड ओवर अ पीरियड ऑफ 2 years 11 months and 17 days. यानी कि ये संविधान सभा
2 साल 11 महीने और 17 दिन चली, जिसके अंदर 166 सेशंस थे, यानी कि अलग अलग समय 166 बार इसकी मुलाकात हुई। मेंबर्स ऑफ असेंबली हैज डिस्कस्ड threadbare each and every detail of its provision, keeping in concern the matters of constitution of different countries। अलग अलग राष्ट्रों के संविधान को देखते हुए इस संविधान का निर्माण किया गया। In this constitution, there are 295 articles and 8 appendices. After amendments, with 395 articles and 9 appendices, the constitution was framed on 26 November 1949. The constitution was unanimously passed in the constitution assembly. Yani ke constitution ke andar total जब बना तभी 295 आर्टिकल्स और 8 appendices थे, यानी कि जैसे कैसे हमारा इंडेक्स होता है, तो इंडेक्स के अंदर हम क्या देखते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल सेक्शन, जैसे कि यूनिट 1 तो उसके अंदर चैप्टर्स कितने हैं, तो के 10, यूनिट 2 तो उसके अंदर चैप्टर कितने हैं, 5, मतलब सेक्शन वाइज होता है। तो वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सेक्शंस थे, 8 सेक्शन और उसके अंदर 295 आर्टिकल्स, अलग अलग सेक्शन के अलग अलग आर्टिकल्स थे। बट आफ्टर दी अमेंडमेंट्स, यानी कि सुधार के बाद अभी जो आर्टिकल है वो 395 और 9 अपेंडिसेस उसके अंदर कंप्राइज्ड है, ठीक है। लास्ट में 395 आर्टिकल्स और 9 अपेंडिसेस मौजूद थे, और इसका निर्माण किया गया 26th ऑफ नवंबर 1949, यानी कि संविधान सभा के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन पास हुआ 26th ऑफ नवंबर 1949 को। तो आपको टिक मार्क करना है, यहां तक, ठीक है। यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन पास बनके पास हो गया था असेंबली में से 26th ऑफ नवंबर 1949। तो आगे बढ़ते हैं, ऑन 26th ऑफ जनवरी 1950 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया केम इनटू एग्जिस्टेंस एंड इंडिया वाज डिक्लेयर्ड अ रिपब्लिक नेशन, गणराज्य। इंडिया क्या डिक्लेयर किया गया, गणराज्य, रिपब्लिक नेशन, कब, 26th ऑफ जनवरी 1950 को। पास कब हुआ कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में 26th ऑफ नवंबर 1949 को। तो ये दो डेट्स खास आपको याद रखनी है, ओके। Thereafter, every year on 26th of January, we celebrate Republic Day with national fervor. Okay? हम बड़े ही उत्साह के साथ 26 जनवरी को हमारे गणतंत्र दिवस के तौर पे मनाते हैं। In the Indian Constitution, we have 4 lion as a national emblem and national slogan, Satyamev Jayate, truth will always win. खास ये भी टिक मार करिएगा, हमारा नेशनल एम्बलम, राष्ट्रीय चिन्ह, 4 सिंहों की आकृति, उसे हमारा राष्ट्रीय चिन्ह माना गया, और राष्ट्रीय वाक्य यानी कि स्लोगन सत्यमेव जयते इसको माना गया, ओके। ये खास टिक मार करिएगा। द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स फॉर सिटीजनशिप राइट्स एंड ड्यूटीज ऑफ द पीपल, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ द स्टेट पॉलिसी, यूनियन स्टेट रिलेशंस, इलेक्शंस एंड इमरजेंसी प्रोविजंस। थस द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज द मोस्ट डिटेल्ड एंड इलेबोरेटेड नेशनल डॉक्यूमेंट। ये ऐसा राष्ट्रीय दस्तावेज है कि जिसके अंदर राज्य और केंद्र के बीच के संबंध, चुनाव, इमरजेंसी के कई सारा प्रोविजंस, यानी कि तभी जोगवाई जो होती है इमरजेंसी के टाइम वो, राइट्स एंड ड्यूटीज ऑफ पीपल, यानी कि भारत के लोगों के अधिकार और उसकी नैतिक फर्ज क्या क्या है, उसका समावेश इसके अंदर किया गया। देन आफ्टर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का पहला जो पेज है वो हमें यहाँ पे दिया गया है, आई विल शो यू। दिस इज अ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, और उसके अंदर पहला पेज जो है कि जिसको प्रियम्बल के नाम से जाना जाता है, प्रियम्बल यानी कि सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, पूरे के पूरे हमारे संविधान का जो आत्मा है
वो प्रियम्बल है, यानी कि आमुख जिसे कहा गया है। आमुख के अंदर ऐसा क्या है कि जिसकी वजह से हमारे संविधान का आत्मा उसे माना गया है, तो इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कशन करेंगे, प्रियम्बल के बारे में शुरू करेंगे, ठीक है, और वहाँ से ही हमारे संविधान को समझने की प्रक्रिया हम स्टार्ट करेंगे। अभी तक हमने कॉन्स्टिट्यूशन क्यों फ्रेम करने की ज़रूरत पैदा हुई, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रेमिंग हुआ, कौन कौन लोग उसमें इंक्लूडेड थे, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या क्या प्रोविजंस है, क्या क्या इंफॉर्मेशन उसके अंदर दे रखी है, उसके बारे में हमने जानकारी ली। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे प्रियम्बल। टिल दैट टाइम थैंक यू ऑल माई डियर स्टूडेंट्स।